So we have already in last class we have talked about this particular exercise that this exercise is going to help us to understand Coulomb's law in vector form and how vectors are being applied in solving the questions related to Coulomb's law and all that. In fact, it is a mix of superposition principle of the vector resultant and the Coulomb's law, and then the question has been made like this. So we have four questions here and we will discuss one by one. The question one is that every corner of a square of side A, there is a charge Q as shown. Charge at B is minus Q. Charge at B is minus Q. Find net force on charge placed at A and placed at D. So let's see how we have done its solution. हमने इसका solution कैसे कर रखा है? जरा इसकी तरफ चलते हैं. So you see this was the question we had, and we are saying that ki there is a square of side A, and side A ke upar jo side A ka jo square hai uske A pe yani ki this vertices pe hame force nikalna hai. We have to find the net force on this particular one. So this is what we have done. ए पे जो फोर्स लगेगा किसके वजह से? प्लस क्यू के वजह से. किधर की तरफ? कुछ इस तरीके से. इसके वजह से किधर फोर्स लगेगा? कुछ इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में लगेगा. और इसके वजह से फोर्स किधर लगेगा वो हमने इधर दिखा रखा है, और ये पॉजिटिव चार्ज की वजह से फोर्स इधर लगेगा. ये तो हम लोगों ने पिछली क्लास में भी डिस्कस कर लिया था कि ऐसे होएगा. नाउ अगर हम इसके प्रॉपर सॉल्यूशन की बात, how we are doing it, we are saying that thoda isko hum bada karte hain. So in the first, very first figure humne is figure mein a pe jo forces lag rahe the humne un sare forces ko dikha diya direction wise, aur ab usko solve karna hai. To humne kya kiya? Force on a due to d और फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी, अगर हम इन दोनों की बात करें तो वो क्या निकलेगा? यहाँ पे दिखा दिया फिगर टू के अंदर, फोर्स ए ड्यू टू डी वाज दिस एंड फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी वाज दिस. इसको हमने एफ वन मान लिया, इसको एफ टू मान लिया. इसकी वैल्यूज क्या है? के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, एंड दिस इज के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर. दिस इज बिकॉज दिस साइड चार्ज, इफ यू लुक एट दिस, दिस पर्टिकुलर साइड जो हमने सबसे टॉप पे जो चार्ज दिखा रखा है, दिस चार्ज इज निगेटिव. This charge is negative on this one, therefore this force is in this way direction, and these two are positive, therefore this is repulsive force. So this is F1 and F2. और यहाँ का charge और यहाँ का charge भी हमारा positive है, तो वो repel कर रहा होगा. तो repel करने के बाद नतीजा क्या आया? तो भाई this force is kq square भाई, और वो distance a root 2 था, तो kq square 2a square आ गया. तो एक force इधर आ गया, force इधर आ गया, force ये आ गया हमारे पास. Now here we have written force on A due to D and force on A due to B, both are equal in magnitude, that is kq square by A square, and force on A due to C is kq square by 2A square. So now in that situation, like if we say that let F vector, that is the resultant force. तो अब क्या करेंगे? अब जरा गौर से देखो, अगर आपने इसको F1 माना, इसको F2 माना और इसको F3 माना, तो F1 का component क्या होगा? X component by this itself, that is kq square by a square, or f1 ka y component kya hoga? Zero. Okay, f2 ki baat kare iska, to iska x component kya hoga? Zero, since it is along y axis. F2 ka y component kya hoga? Kq square by a square, that itself. Aur f3 ki baat kare agar hum, to ye hamara f3 hai, to f3 ka ek component idhar hoga y axis pe aur ek hoga idhar ki taraf. तो F3 का x component क्या होगा? minus में आएगा. Why? Because it is along negative x axis. So minus k q square by 2a square, और cos 45 की value रखते 1 by root 2. और F3 का y component की बात करें तो, so this is k q square by 2a square root 2. What that is 1 by root 2. यानी कि जितना ये minus है, यहाँ पे ये उतना plus में होगी. हमने ये components निकाल लिए. अब हमने बोला कि भैया सबके components मालूम है, F vector चाहिए आपको, तो बोला okay ठीक है, Fx निकालना और F1 कोई निकालना है रिजल्टेंट फोर्स के लिए. तो आपने F1x, F2x और F3x करोगे, इन तीनों का सम करोगे,
तो रिजल्ट क्या आएगा, ये तो जीरो आएगा, तो के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर और दिस माइनस, यानी कि आपने यहाँ ऐसे लिख दिया के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर इंटू वन बाई रूट टू, कॉमन ले लिया, वन माइनस वन बाई टू रूट टू आ गया, ये रिजल्ट आ गया आपके पास। नाउ एफ की वाई की बात करें तो भाई ठीक है, ये जीरो है, ये रिजल्ट एफ टू वाई है और एफ थ्री वाई ये है, तो आपने सब सॉल्व कर दिया, रिजल्ट आ गया। अब देखो एफ एक्स आपके पास ये रिजल्ट है वन माइनस वन बाई टू रूट टू, और एफ वाई है के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर वन प्लस वन बाई टू, ये रिजल्ट है एफ एक्स और एफ वाई। नाउ आपने क्या किया, एफ एक्स एफ का मॉड इज एफ एक्स स्क्वायर एफ वाई स्क्वायर का रूट में आपने रिजल्ट लिख दिया, एफ एक्स स्क्वायर प्लस एफ वाई स्क्वायर का सम का अंडर रूट, दैट इज योर एफ का मॉड, ठीक है, के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर आपने कॉमन करके निकाल दिया, चूंकि आपके पास एफ एक्स यहाँ रखा हुआ है और एफ वाई यहाँ रखा हुआ है, इन दोनों का स्क्वायर करके सम करना है, तो ये वाला टर्म दोनों स्क्वायर करके सम करेंगे कॉमन करके बाहर निकाल दिया, तो सिर्फ इसका स्क्वायर आ गया और इसका स्क्वायर आ गया, यानी कि वन माइनस वन बाई टू रूट टू का स्क्वायर और वन प्लस वन बाई टू रूट टू का स्क्वायर। अब यहाँ पे ये a माइनस बी का होल स्क्वायर है और ये a प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो a माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस a प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ट्वाइस ऑफ a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, यस। सो नाउ व्हाट इज दिस, k क्यू स्क्वायर और ट्वाइस लिख दिया, फिर a का स्क्वायर दिस और 1 बाई टू रूट टू का स्क्वायर दिस 1 बाई 8, ये रिजल्ट क्या हो गया, 8 प्लस 1 9 बाई 8 और 2 है 2 इंटू 9 बाई 8, यानी कि इसको काट दिया तो ये 9 बाई 4 हो गया, रूट बाहर आ गया 3 बाई 2 के स्क्वायर बाई ए स्क्वायर। अब इसके डायरेक्शन निकालने की बात करें हमें, तो लो कि एफ वाई अपॉन एफ एक्स करेंगे, तो भाई अभी आपने देखा कि एफ वाई आपके पास क्या है, के क्यू स्क्वायर ए स्क्वायर 1 बाई 2 रूट 2, और एफ एक्स आपको सेम है यहाँ पे माइनस साइन के साथ है, और एफ वाई अपॉन एक्स करोगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ यही टर्म बचेगा ना ऊपर वाला, तो ये क्या होगा, टू रूट टू प्लस वन बाई टू रूट टू, और नीचे वाले में क्या आएगा, वन माइनस वन बाई टू रूट टू होगा, यानी कि टू रूट टू माइनस वन बाई टू रूट टू, तो काट के रिजल्ट लिखोगे तो क्या आएगा, टू रूट टू प्लस वन अपॉन टू रूट टू माइनस वन, क्योंकि सब कैंसिल हो गया, इसको सॉल्व करोगे तो 3.82 और ये क्या हो गया 1.82, यानी कि अगर अल्फा निकालोगे तो टेन इनवर्स ऑफ 3.82 अपॉन 1.82, तो ये एफ एक्स था, ये एफ वाई था। अच्छा अगर आप इस एंगल को देखो तो 3.82 अपॉन 1.82 की वैल्यू 45 डिग्री से, यानी कि ये 1 से ज्यादा आएगा, यानी कि अल्फा 45 डिग्री से क्या होगा, बड़ा, तो भाई दिस इज एफ एक्स एंड दिस इज एफ वाई, हमने इनको डॉटेड बना दिया और ये इसका रिजल्टेंट बोल दिया, बोला कि जिस एफ का मॉड इज दिस मच और ये इसका डायरेक्शन अल्फा निकाल दिया। नाउ मेनी ऑफ यू इफ यू ऑल रिमेंबर आयुष राठौर ने उस दिन भी इस क्वेश्चन को ऐसे ही करने की कोशिश किया था, बट वॉट हैज हैपेंड कि उसने सॉल्व नहीं कर पाया था, आयुष एम आई राइट, यस यस सर, हाँ। अब इसी क्वेश्चन को आपने देखो इसको सॉल्व करो कितना लंबा स्टेप चला गया, आपने से बहुत लोगों को यह समझ में नहीं आ रहा होगा कि सर जब आप कभी कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कभी कुछ लगा देते हैं और कभी कुछ लगा देते हैं, समझ में नहीं आता हमें भी कि किस टाइम पे कैसे सॉल्व करना चाहिए, हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। तो जो ये प्रॉब्लम है कि कब क्या लगाया जाए और कब क्या लगाया जाए, तो ये देखो मैंने इसी क्वेश्चन को, अब अगर हमें जल्दी सॉल्व करना क्विक सॉल्यूशन पे ऑलमोस्ट गेसिंग, और इसी मेथड से किया था इस क्वेश्चन को अर्पित ने और निहारिका ने उससे, लेकिन उनसे डायरेक्शन वो नहीं निकाल पाएंगे। अभी पीछे वाले क्वेश्चन में क्या किया हमने, पीछे वाले सोल्यूशन में क्या किया, पीछे वाले सोल्यूशन में हमने यहाँ पूरा उसका डायरेक्शन बता दिया कि भैया ये इतना डिग्री होगा, कहाँ से ये डायरेक्शन निकाला आपने, एक्स एक्सिस से, मतलब इस वाले लाइन से ये जो एक्स एक्सिस माना जाएगा, इस एक्सिस का अल्फा इतना होगा जो नीचे दिखाया गया है। तो अब अगर हम इसको इसके डायरेक्शन का हम सिर्फ अंदाजा लगाएं और मैग्नीट्यूड को निकालने की कोशिश करें, मतलब ये क्वेश्चन हमारे पास एंट्रेंस में और जल्दी सॉल्व करें, क्या करेंगे भाई, तो सीधा सीधा हमें पता है कि एक फोर्स ये है के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, दूसरा फोर्स ये हमें पता है के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, और एक फोर्स ये निकल गया है के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर, ये तो सबने निकाल दिया था उस दिन, ये तीन फोर्सेस, कुछ लोगों ने सिर्फ डायरेक्शन का गलत किया था। तो अब सीधा सीधा हमें तो जल्दी से जल्दी सॉल्व करना ना, क्विक सॉल्यूशन की बात, तो हम इस वाले फोर्स और इस वाले फोर्स का रिजल्टेंट देखो यार ध्यान से, मैंने आपको जब दो वेक्टर का रिजल्टेंट का मैंने चार पांच क्वेश्चंस कराए थे तो उसमें बताया था कि देखो किसको लेने से सॉल्व होगा किसको लेने से सॉल्व नहीं होगा, तो वही सारी चीजें यहाँ पे ध्यान रखना। अब अगर हम देखें इसका इसका रिजल्टेंट बड़ी आसानी से निकल सकता है, इक्वल मैग्नीट्यूड क्या है इसका रिजल्टेंट बाई सिक्स, तो बाई ट्वाइस ऑफ वन ऑफ द फोर्स दैट इज दिस,
और उनके बीच में 90 डिग्री एंगल है तो उसका आधा 45 डिग्री, तो cos 45 लिख दिया, 2a cos 45 डिग्री, ये क्या आ गया 2k² / a² / √2, यानी कि √2 k² / a² ये सीधा सीधा ये रिजल्ट आ गया। और चूंकि वो दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं तो रिजल्टेंट बाइसेक्टर पे होगा, तो 90 का बाइसेक्टर 45 हो गया। तो अब हमें इसका मैग्नीट्यूड मालूम हो गया और इसका मैग्नीट्यूड तो हमने पहले से निकाल रखा, अब ये दोनों के बीच में एंगल कितना है 90 डिग्री। तो अब ये हमारे लिए कितना आसान होगा कि दो वेक्टर हो गए जी, दोनों वेक्टर यानी कि ये f1 + f2 वेक्टर है और ये f3 है, यानी कि दिस वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू f3, दिस पर्टिकुलर वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू दिस बिकॉज़ द एंगल बिटवीन दिस टू इज 90 डिग्री। तो आप क्या करें, f1 + f2 वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू f3, और अब जो रिजल्ट निकलेगा उसमें हमने इसको क्या मान लिया, बेस मान लिया, इसको क्या मान लिया, इसको हमने ये जो है बेस मान के चलेंगे और फिर निकालेंगे। या अभी सीधा सीधा हम इनके रिजल्टेंट की बात करें तो हमने क्या कर दिया, ठीक है चलो इसका रिजल्टेंट निकालते हैं। एक बात ध्यान करने वाला है कि ये 45 और 45 जरूर है, बट इसका मैग्नीट्यूड क्या है, √2 k² / a² और इसका मैग्नीट्यूड इससे क्या है, कम है, या डिनोमिनेटर में 2 लिखा हुआ या न्यूमरेटर में √2 लिखा हुआ। तो इसका मतलब इनका जो रिजल्टेंट होगा, जिसका मैग्नीट्यूड बड़ा है, इसका मैग्नीट्यूड बड़ा है, तो इसका रिजल्टेंट बाइसेक्टर पे नहीं होगा, इसकी तरफ होगा, यानी कि रिजल्टेंट अब इसका इसका इसके बीच में होना चाहिए, 45 डिग्री से कुछ कम होना चाहिए। किस एक्सिस से, इस एक्सिस, देखो ये इस एक्सिस से वाई एक्सिस से ये इसका एंगल कितना 45 डिग्री, और रिजल्टेंट इसके बीच में कहीं होना चाहिए, यानी कि रिजल्टेंट का एंगल वाई से क्या होना चाहिए, 45 से कम होना चाहिए, और अगर इसे निकालेंगे तो 45 से ज्यादा होना चाहिए, मतलब इतना गेस कर लिया। और उसके बाद हमने देखा कि ये मैग्नीट्यूड मालूम है, ये मैग्नीट्यूड मालूम है, तो हमने सीधा सीधा क्या कर दिया, इसका स्क्वायर करोगे तो k³ / a² कॉमन करके बाहर निकाल देंगे, √2 / 2 बच जाएगा और 1/2 / 1/4 बच जाएगा, तो ये सब कुछ बाहर निकाल के 2 1 + 4 यानी कि 9/4 3/2 k² / a² निकाल दिया। अब बोला जी देखो रिजल्टेंट जो होगा वो यहाँ से अल्फा एंगल बनाएगा और वो अल्फा 45 से ज्यादा होना चाहिए, और अगर यहाँ से लिखोगे तो वो बीटा होना चाहिए, वो 45 से कम होना चाहिए। तो अगर हमने इस क्वेश्चन को कम टाइम में सॉल्व करना था, मतलब अगर हमें ऑब्जेक्टिव हो रहा, तो डू यू थिंक कि हम इस मेथड से सॉल्व करके फिर सॉल्यूशन निकाल रहे होते, आंसर में कमऑन आप लोगों से पूछ रहा हूं, नहीं ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको ये खुद समझना पड़ेगा कि अगर हमें ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है राइट, तो हमें खुद समझना चाहिए कि हम कहाँ सॉल्व कर रहे हैं, कितना जल्दी आंसर निकालना है। तो जब मैं आपको 5 मिनट का टाइम देता हूँ सॉल्व करना है, तो आप अगर आप प्रोसीजर फॉलो करोगे तो यू विल बी टेकिंग मोर टाइम एंड यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट। तो आपको ये दोनों टेक्निक आना चाहिए, मनरोज एंड साक्षी एकता, आप लोगों को समझ में आ रहा है कि कहाँ पे कैसे कब रिजल्ट बदल जा रहा है, यानी कि दोनों तरीके से मैंने सॉल्व करके दिखा दिया। हाँ जी सर। Yes, sir. Right. और ये yes. याशिका समझ में आ रहा है कि कब कहाँ पे कैसे फॉर्मूला लगाया, यानी कि इसी क्वेश्चन को एक मेथड जो हमने पीछे बड़े तरीके से भी सॉल्व कर लिया, प्रॉपर सॉल्यूशन करके दिखाना होता, अगर स्कूल के एग्जाम होता तो हम ऐसे कर लेते हैं, एंट्रेंस में करना है तो हमें जल्दी निकाल के दिखाना है, तो हमें दोनों तरीके से आना चाहिए। ये नहीं कि हमने टीचर ने अगर मैं इस क्वेश्चन को दोनों तरीके से सॉल्व नहीं करता तो आप सोचते कि अच्छा ये क्यों लगाया, वो क्यों नहीं लगा दिया, वो क्यों लगाया, ये क्यों नहीं लगा दिया। So that is why I am talking this whole solution to all. समझ रहे हैं आप लोग? Yes, sir. अब जरा हम चलते हैं अपने क्वेश्चन फिर से क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। ये क्या है क्वेश्चन नंबर 2? नंबर 2 is saying that बड़ा करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। क्वेश्चन नंबर 2 हमसे कह रहा है कि भाई find net force, net charge एट ए पे चार्ज निकालना, सो दैट नेट फोर्स ऑन चार्ज क्यू। अच्छा देखो इसमें मैंने डी पे नहीं निकाला है, क्योंकि अब मैंने समझा दिया आपको, तो आप डी वाला सॉल्यूशन भी कर सकते हो, दोनों में से किसी भी मेथड से आप जैसे भी सॉल्व करना चाहो कर लो, और कायदे से अगर देखा जाए तो डी वाला ज्यादा आसान होगा, क्योंकि इसका इसका मैग्नीट्यूड इधर, इसका डायरेक्शन इधर होगा, इसका डायरेक्शन इधर होगा, इनका रिजल्टेंट इस लाइन पे आएगा, और इन दोनों की वजह से अट्रैक्टिव फोर्सेस ये होगा, तो ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। तो उसको आप कंपोनेंट मेथड से सॉल्व करोगे, एनालिटिकल से सॉल्व करोगे, या जबानी सॉल्व करना चाहोगे, कैसे सॉल्व करना आसान रहेगा पूछ रहा हूं मैं।
हाँ जी जबानी जबानी सॉल्व करना आसान रहेगा। याशिका अगर मैं आप सब लोगों का टेस्ट ले रहा हूँ मेंटली सब लोग अगर आप किसी ने मेंटली सॉल्व करना तो देखो देखो ध्यान से यहाँ से ये रिजल्ट क्या है के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर है ये भी कितना है के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर तो इनका रिजल्टेंट क्या हो गया के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर रूट टू आ जाएगा और इसकी बात करो तो ये डिस्टेंस कितना है ए रूट टू यानी कि ये के क्यू स्क्वायर अपॉन टू ए स्क्वायर हो गया तो आप बाहर निकालोगे तो के क्यू स्क्वायर कॉमन हो जाएगा और ये इधर देखो ध्यान से ये छोटा हो गया ये फोर्स के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर और ये रिजल्टेंट इनका बड़ा है के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर रूट टू था ऊपर न्यूमरेटर में तो के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर बाहर निकालोगे रूट टू माइनस टू आ जाएगा रूट टू माइनस वन बाई टू सो रूट टू इज 1.4 और माइनस वन बाई टू इज 0.5 सो 1.41 माइनस 0.5 करना यानी कि 0.91 सीधा सीधा आंसर होगा 0.91 के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर इस डायरेक्शन में तो जबानी सॉल्व हो गया ये। सो दिस इज वॉट यू नीड टू प्रैक्टिस मतलब आपको इन क्वेश्चंस को सिर्फ प्रोसीजर से सॉल्व करना ही नहीं आना चाहिए आपको शॉर्टकट भी पहुंचना चाहिए राइट नाउ लेट्स टॉक अबाउट दिस क्वेश्चन नंबर टू आई वाज सेइंग दैट कि अगर हम इस क्वेश्चन पे फोकस कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू पे हमारा काम है तो दिस इज सेइंग दैट कि फाइंड नेट चार्ज यानी कि ए पे नेट चार्ज पता करना सो दैट द नेट फोर्स ऑन चार्ज क्यू प्लेस्ड एट पोजीशन सी इज जीरो एंड दिस इज अ रोम्बस ऑफ साइड ए। तो अगर आप लोग अच्छा चैट में ना आप लोग अपना आंसर देते जाना कि किसका क्वेश्चन वन का दोनों पार्ट सही है और ये भी सॉल्व होगा तो सबको अपने अपने आंसर्स का तो पता है ही तो चैट में आप लिखते जाना कि माय क्वेश्चन नंबर टू इज करेक्ट और इनकरेक्ट ये चैट बॉक्स में आप सबका आंसर आते रहना चाहिए ताकि मैं बाद में वैसे तो मुझे मालूम है बट क्रॉस चेक करने में ज्यादा आसानी रहे। ठीक है जी यू ऑल हर्ड इट यस सर दैट्स बेटर सो नाउ राइट अब हियर वी आर टॉकिंग अबाउट कि हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे सो लेट्स सी व्हाट वी आर डूइंग हियर इन दिस क्वेश्चन दैट्स अ क्वेश्चन हियर तो आपको ए पे चार्ज पता करना है प्लस क्यू है यहाँ प्लस क्यू है यहाँ प्लस क्यू है ये रोम्बस है और साइड ए है सब तो अब आपको और ये 60 डिग्री दे रखा है You want to find this particular charge. So, what is the proper solution of this? So, अब हमें ये साफ साफ दिख रहा है कि ये प्लस है यहाँ प्लस है और यहाँ भी प्लस चार्ज था तो ये प्लस प्लस रिपेल करेगा इधर जाएगा फोर्स ये प्लस प्लस रिपेल करेगा इधर जाएगा फोर्स तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन इनके बीच में ये एंगल कितना होगा सेम जो यहाँ 60 डिग्री है यहाँ भी 60 डिग्री है चूंकि ये रोम्बस है पैरेललोग्राम है यानी ये भी एंगल 60 डिग्री होगा ये एंगल भी 60 डिग्री होगा सो एफ सी डी और एफ सी बी दोनों का न्यूमेरिकल वैल्यू भी सेम होएगा और इन दोनों के बीच में एंगल कितना है 60 डिग्री एफ सी डी की वैल्यू कितना के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर एफ सी बी की वैल्यू कितनी है एफ सी डी है के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर और एफ सी बी की वैल्यू के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर एनी डाउट नो अब अगर हम आपसे पूछे कि भाई ये ए ये बी सी तो ए डिस्टेंस है सी डी तो ए डिस्टेंस है ये कितना होगा व्हाट इज दिस डिस्टेंस तो भाई ये साइड ए है ये साइड ए तो एक तरीके से आप देखो तो ये भी तो वेक्टर ही है ना भाई ये रोम्बस है आई मीन एक साइड ये और एक साइड ये है ये दो वेक्टर मान लेते हैं तो ये क्या हो जाता है ये डायगोनल हो जाता है इसका रिजल्टेंट हो जाता है तो सेम कॉन्सेप्ट लगा देंगे तो कैलकुलेशन ऑफ ए सी कैसे निकाला हमने वन वे दैट इज द फर्स्ट वे व्हाट वेक्टर लगा दिया क्या किया ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा ये फॉर्मूला लगाया तो भाई ए स्क्वायर टू ए ए कॉस 60 डिग्री सॉल्व किया आपने टू ए स्क्वायर हो गया ये टू ए स्क्वायर कॉस 61 बाई टू टू ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर थ्री ए स्क्वायर ये रूट थ्री आ गए और आप सीधा भी लगा सकते थे यार ये वेक्टर और ये वेक्टर दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं अब तुम कहो सर ये वेक्टर कैसे है भाई इनको पोजीशन वेक्टर मान लो थोड़ा देर के लिए तो ये क्या होगा ये डायगोनल इन दोनों पोजीशन वेक्टर का रिजल्टेंट की तरीके से ट्रीट होएगा तो हम सीधा सीधा सर ट्वाइस ऑफ एनी ऑफ द वेक्टर इनटू कॉस ऑफ हाफ एंगल भी लगा सकते थे 2 इनटू ए इनटू कॉस 60 बाय 2 2 ए कॉस 30 दैट इज ए रूट 3 बहुत लोगों ने सॉल्यूशन में ये गलती कर रखी है सो दिस इज ए रूट 3 और ए रूट 3 अब आपके पास ये दोनों रिजल्ट आ गए मतलब ए रूट 3 आ गया
तो आपने ये और ये तो निकाल दिया था, एक फोर्स ही बाकी रह गया ना भाई, तो वो फोर्स वो क्या होगा, रिजल्टेंट और पहले तो इन दो जो दो फोर्स निकाला है हमने एफ सी डी और यानी ये और ये जो निकाला और इनके बीच में एंगल 60 डिग्री, तो ये दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड का, तो रिजल्टेंट बिल्कुल इसी लाइन पे बाइसेक्टर पे होएगा, यस और नो? मैंने पूछा यस और नो, यस सर बाइसेक्टर पे, तो उसका बाइसेक्टर पे होएगा, तो सीधा सीधा हमने पहले इनका रिजल्टेंट निकाल दिया, तो क्या हुआ ट्वाइस ऑफ के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर कॉस ऑफ 60/2 कॉस 30 दैट इज √3/2 राइट, सो दिस इज ट्वाइस ऑफ के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर एंड दिस इज √3/2 सो दिस इज, अब क्या हुआ सॉल्व करके आ गया 2 कट गया √3 के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर आ गया, तो ये जो हमारे पास रिजल्ट आया दैट इज √3 के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर, ये किसके डायरेक्शन में, डायगोनल के डायरेक्शन में है, बाइसेक्टर पे है। अब हमसे कहा जा रहा है कि भाई जो ये दो फोर्सेस था एफ सी डी और एफ सी बी, इनका मैग्नीट्यूड तो ये आ गया, लेकिन हमें कहा जा रहा है कि जो सी ए पे चार्ज जैसे निकालना है कि सी पे लगने वाला फोर्स जीरो होना चाहिए, ये कंडीशन है ना एफ सी डी प्लस एफ सी बी प्लस एफ सी ए मस्ट बी जीरो, ये कंडीशन है ना क्वेश्चन में दिया हुआ, this is the condition given in the question, they are saying that ki bhai net force zero hona chahiye, to yahan se fca ki value kya niklegi, yani ki minus of fcd plus fcd, yani ki ye vector aur ye vector ka jo resultant aayega wo jo uska jo uski jo resultant ka direction hoga ye vector uske opposite direction mein hoga, humne padha hai ki jab bhi kabhi likha jata hai vector a is equal to minus vector b to iska matlab kya hota hai, dono vector ka magnitude same hai aur direction kya hai opposite hai, यस हाँ जी, तो इसका मतलब कि ये दो फोर्सेस जो आपको ये फोर्स और ये फोर्स यानी कि इनका जो रिजल्टेंट है और ये दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड के होना चाहिए, दे मस्ट बी इन अपोजिट डायरेक्शन। अब जरा थोड़ा ऊपर चल के हम देखें, हमने ये देखना है कि भाई इनका जो रिजल्टेंट है वो तो इधर आएगा और ये फोर्स अपोजिट होना चाहिए, तो यार ये अपोजिट कैसे होगा, अगर यहाँ पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ चार्ज अगर पॉजिटिव होगा तो ये भी रिपल्सिव होगा, इसी डायरेक्शन में चला जाएगा, तब तो रिजल्टेंट जीरो होगा ही नहीं, तो इसका मतलब ये वेक्टर अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो इस चार्ज को क्या होना चाहिए, माइनस होना चाहिए, तो अब उस केस में हमने इस लाइन से ये अगर ऐसा कुछ लिख दिया गया है कि एफ सी डी इफ इट इज रिटन लाइक दिस एफ सी डी और एफ सी बी प्लस एफ सी इज इक्वल टू जीरो लिखा हुआ है और ये रिजल्ट आया, इसका मतलब सी पे जो चार्ज है सॉरी ए पे जो चार्ज है वो नेगेटिव होना चाहिए, चार्ज दैट ए मस्ट बी नेगेटिव, और जब ये बात मालूम हो गई तो हमें ऐसे लिखने का मतलब कि इसका मैग्नीट्यूड और इनके रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड भी बराबर होना चाहिए, तो हमने क्या किया, लो भाई यहाँ दिखा दिया, अरे देखो जी इन दोनों का यहाँ पे यहाँ मान लिया कि ये माइनस है तो अब इसका फोर्स इधर लगेगा और इनका रिजल्टेंट का फोर्स इधर है, यानी कि ये एफ सी डी और दिस इज यहाँ बी डी लिख दिया ये भी होना चाहिए एफ सी बी, यानी कि इसका और इसका रिजल्टेंट ये एफ नेट है, ये एफ नेट किसका है इन दोनों की वजह से और ये एफ सी है, तो ये एफ नेट और ये इक्वल एंड अपोजिट होना चाहिए, सो लिखा गया कि भाई अगर डायरेक्शन नेगेटिव है और मैग्नीट्यूड बराबर होना चाहिए और इनका मैग्नीट्यूड आपने निकाला √3 के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर, अभी पीछे ये निकाला ना आपने, तो और ये क्या है, फिर हमें इसकी वैल्यूज नहीं पता, तो हमने अभी ये हमें पता चल गया कि ये माइनस होना चाहिए, देखो अब एक गलती क्या हुआ, यहाँ माइनस क्यू लिखा हुआ है, यहाँ क्या होना चाहिए भाई वी डोंट नो इट्स वैल्यू, तो ये वैल्यू क्या होना चाहिए कैपिटल क्यू जैसा कुछ होना चाहिए, कुछ भी लिख दिया हमने, मतलब कैपिटल क्यू लिखना चाहिए, माइनस कैपिटल क्यू लिखना चाहिए, एनीवे तो हमने इस चार्ज को मान लिया क्यू, सो दिस इज के क्यू क्यू अपॉन और ये डिस्टेंस कितना है √3, सो √3 का स्क्वायर और इनका मैग्नीट्यूड ये निकाल दिया, अब उस केस में क्या हुआ सॉल्व करो जी, एक स्क्वायर इसका इस क्यू से कैंसिल, के कैंसिल, ए स्क्वायर कैंसिल, तो बचा क्या q/3 और यहाँ क्या है √3 q, तो q is equal to 3√3 q numerically but q should be negative, तो ये result होना चाहिए, यानी कि यहाँ minus q ना हो करके इस q की value क्या होनी चाहिए -3√3 q होना चाहिए, समझ गए आप लोग, अब मुझे आप में से कोई बता सकता है कितने लोगों का सही है ये second, sir mine, sir mine, sir मेरा, अच्छा आपने, चलो आप चैट में लिखते जाओ, चैट में लिखते जाओ जिसका जिसका है, अब इस क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व करना था तो क्या करना था, क्विक सॉल्यूशन के लिए क्या करते,
फट से देखो कि मेंटली कैलकुलेट कर लिया कि ये के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर है, के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर है, 90 डिग्री इन दोनों के बीच में एंगल 60 डिग्री है, सो दैट इज 2 इनटू के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर cos 60 का हाफ दैट इज cos 30 डिग्री, cos 30 इज √3/2, सो दिस इज के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर √3, ये मेंटली कैलकुलेट कर लिया। तो अब अगर ये के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर √3 है तो इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, बिल्कुल इतनी होनी चाहिए अपोजिट डायरेक्शन में, राइट। तो हमने और हमने पता है कि ये साइड ए है, साइड ए है, तो ये जो बी डिस्टेंस है बी, इस बी को भी मेंटली कैलकुलेट कर लिया, 2a into cos 30 that is 2a √3/2 that is a √3, इस तरीके से हमने इसको भी कैलकुलेट कर लिया। नाउ द आइडिया इज दैट कि अगर हमने ये भी मेंटली कैलकुलेट कर लिया, ये भी मेंटली कैलकुलेट कर लिया, बोला कि एफ सी ए मस्ट बी इक्वल टू वॉट, एफ सी ए मस्ट बी equal and opposite to f1 plus f2, तो ये निकाला है। तो FCA should be equal to minus f1 plus f2, यानी कि उसका magnitude दोनों का बराबर होना चाहिए, और इसका magnitude आपने ये लिख ही दिया, ये आपके पास, तो आपने क्या बोला? क्योंकि kq/3² is equal to this, q is equal to this, और पता है कि q negative होना चाहिए। कितना time लगा जी इसका answer लिखने में? 30 seconds में answer आया। तो अब आप सिर्फ आपको कॉम्पोनेंट ही, अब भी देखो इसमें मैंने मेथड ऑफ रेजोल्यूशन लगाया क्या? नहीं लगा, मेथड ऑफ रेजोल्यूशन नहीं लगाया। अगर लगाया था तो और भी लंबा हो जाता है कि इसको एक्स एक्सिस बना के इसको वाई बनाते हैं, फिर इसका 30 डिग्री ऐसे लेके उसका वाई कॉम्पोनेंट, तो कॉम्पोनेंट निकालते वाई कॉम्पोनेंट एक्स कॉम्पोनेंट। तो कुछ लोगों को बीमारी हो जाती है कि वो सिर्फ एक मेथड पकड़ लेते हैं और उसी मेथड से हर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ऐसे बच्चे इंजीनियर डॉक्टर नहीं बन पाते। तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि यू शुड नो कि भाई कौन सा काम कम टाइम के अंदर किस मेथड से किस फॉर्मूले से। इसलिए ये वीडियो जो रिकॉर्ड हो रहा है और आपको मिले सुनने के लिए, तो उसको गौर से सुनिएगा। अगर अभी इतना समझ पाए तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं तो फिर से सुनिए, देखना चाहिए एक बार फिर। नाउ लुक एट दिस, तो हमने तो ये कर दिया भाई, इसको क्विकली भी सॉल्व करके देख लिया कि कैसे निकल सकता है। नाउ वी हैव टू गो ऑन द थर्ड क्वेश्चन, राइट। सो बहुत लोगों ने इस क्वेश्चन के आंसर्स में गलती की, मेनी ऑफ यू हैव डन अ मिस्टेक, राइट। एंड आई वुड लाइक टू सॉल्व दिस क्वेश्चंस बाय लॉन्गर मेथड, और मतलब कैसे हर तरीके से मैं इसको करके दिखाना चाहूंगा, और देखना चाहिए कि आप बरवस मतलब व्हाई दिस इज हैपनिंग टू यू, कि सब कुछ पढ़ा देने के बावजूद आप लंबा वाला ही रास्ते लेके क्यों चल लेते हैं, क्यों आपने सिर्फ मेथड ऑफ रेजोल्यूशन ही समझ लिया तो वही लेके चलोगे, दूसरा मेथड क्यों नहीं फॉलो करोगे, और अगर पहला सीख लिया तो दूसरा क्यों नहीं लगाओगे। ये क्लास इस बात के लिए हो रही है, आई एम रीएनफोर्सिंग दैट व्हेन यू सी अ क्वेश्चन क्वेश्चन व्हाट शुड यू अप्लाई एज अ फॉर्मूला सो दैट यू कैन गेट द आंसर्स वेरी क्विकली। सो नाउ लुक एट दिस Question number 3. Just a minute, I will just give a little break and then. Okay. So now we are going to talk about this question number 3. So question number 3 tha kya hamare paas? Pehle dekhte hain question number 3 kya hai hamare paas. So this is question number 3 to us. So this is a hexagon, regular hexagon of side A. At center and at each vertex, at center and at each vertex of regular hexagon, charge Q is placed. सब जगह charge Q. So find net force on any of the vertex, किसी भी एक vertex पे निकाल, और and at charge placed at center. तो center पे जो charge होगा उसका answer तो सबको पता है कि सब क्या होगा, like ये इधर लगाएगा, ये इधर लगाएगा, ये इधर लगाएगा, ये इधर लगाएगा, ये ऐसे लगाएगा, ये ऐसे लगाएगा, net force क्या हो जाएगा? Zero. तो वो तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये एनी ऑफ द वर्टेक्स पे निकालना था, उसका क्या करेंगे? सो वी आर गोइंग फॉर दैट वन।
तो ये हमारे पास क्वेश्चन था। तो इसका क्विक सॉल्यूशन अगर आपको चाहिए जल्दी से तो क्या करेंगे, पहले क्विक सॉल्यूशंस की बात करें। अब तरीका क्या था भाई कि अगर ये ए है तो बी पे ऐसे फोर्स लगेगा, फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए होएगा। सी भाई अगर ए पे चार्ज है यहां बी पे भी चार्ज है तो ये रिपेल करेगा ऐसे, ये फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए हो गया। सी पे चार्ज है सी भी इस पे फोर्स लगाएगा, दैट इज फोर्स ऑन बी ड्यू टू सी हो गया, ये डायरेक्शन हो गया। ओके अब अगर हम एफ से जोड़ें तो ये लाइन है एफ बी वाली, ये डॉटेड लाइन जा रही है, ये ऐसे जाएगा, ये क्या है फोर्स ऑन बी ड्यू टू एफ होना चाहिए। ये देखो ये गलती से डी लिखा हुआ है, दिस इज फोर्स ऑन बी ड्यू टू, ओके सी द मिस्टेक इज हियर, दिस इज ये वाला जो फोर्स है फोर्स ऑन बी ड्यू टू डी है, तो ये दिस इज द मिस्टेक हियर, फोर्स ऑन बी ड्यू टू डी है एंड दिस इज फोर्स ऑन बी ड्यू टू एफ, यहाँ पे थोड़ा एरो ये गलत हुआ है। ठीक है जी, दिस वी हैव डन इट नाउ। एंड इसकी बात करें तो मतलब हमने ये फोर्स दिखा दिया और ये फोर्स दिखा दिया, और ये इसका डायरेक्टली फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई होएगा, ये रिजल्ट कुछ इस तरीके से जाएगा। तो भाई छह चार्जेस थे, एक पे निकालना था, पांच के वजह से फोर्स निकालना था, 1 2 3 4 5 फोर्सेस आए। अब आपसे कहा जा रहा है एंगल बिटवीन ये वाला फोर्स, फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए दिस, ठीक है दिस फोर्स एंड एंगल आई मीन फोर्स ऑन बी ड्यू टू सी, इनके बीच में यानी कि ये वाला फोर्स और ये वाले फोर्स के बीच में एंगल कितना होगा, हाउ मच एंगल विल बी। तो यू सी हेक्सागोन है तो आपको पता है कि इफ यू लुक एट ए एंड दिस इज बी एंड दिस इज सी, रेगुलर हेक्सागोन है तो ये क्या बनता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता है, एंड दिस ऑल एंगल विल बी 60 डिग्री, ये भी 60 डिग्री, ये वाला भी 60 डिग्री, एंगल बी ए सी भी 60 डिग्री, एंगल ए बी सी ए बी सॉरी ओ मान लो इसको ओ ए बी भी 60 डिग्री, ए बी ओ भी 60 डिग्री और एंगल ओ ए ओ बी भी 60 डिग्री, ये एंगल टोटल 60 डिग्री का होगा। रोम्बस का एक चीज और भी आपने नोटिस किया होगा कि उसका डायगोनल जो है वो एंगल बाइसेक्टर का काम करता है। तो यू नो अगर आप रेगुलर हेक्सागोन बनाओगे तो आप देखो एक रोम्बस ये बनेगा, ए यहाँ पॉइंट बी है सी है ओ, एक रोम्बस ये बनेगा और यहां से देखो ए एफ और बी, ये भी एक रोम्बस बनेगा, यहाँ भी एक रोम्बस बनेगा और ये भी एक रोम्बस बनेगा, ऐसे ओ एफ डी सी, ये भी एक रोम्बस बन जाएगा। सो बात यह है कि ये वाला जो फोर्स है और ये वाला फोर्स है इसके बीच में एंगल कितना होगा, तो आपने बोला कि ये जो बनेगा एक ट्रायंगल जो बनेगा, यहाँ पे बी है ए है ओ है, दिस एंगल शुड बी 60 डिग्री और ये रोम्बस का डायगोनल है बाइसेक्ट करना चाहिए, तो 30 डिग्री इधर भी होगा 30 इधर भी होगा, यहाँ भी 30 होगा यहाँ भी 30 होगा, तो ये 30-30 हो जाएगा, उसी तरीके से ये भी 30-30 होगा, यानी कि ऑल द अल्फाज आर इक्वल टू 30 डिग्री। तो यहाँ चार अल्फा हुआ जी, 4 अल्फा इज इक्वल टू हाउ मच 120 डिग्री, ये 120 डिग्री हो गया सीधा। सो 120 डिग्री इज दिस और आपको सिर्फ अपोजिट लाइक जैसे ये वाला जो ये जो देख रहे एफ से जो लाइन गई और इसके बीच में एंगल अल्फा है तो यहाँ भी अल्फा है, यहाँ अल्फा है तो ये अल्फा हो गया, फिर इसकी बात करो तो अगर यहाँ 2 अल्फा है भाई यहाँ भी अल्फा अल्फा 2 अल्फा, तो यहाँ भी अल्फा अल्फा 2 अल्फा होना चाहिए। तो इस तरीके से सारे एंगल निकाल लिए और अल्फा 30 डिग्री 4 अल्फा 120 डिग्री। तो बड़ी सिंपल सी बात यह है कि अगर हम देखें यहाँ पे कि फोर्स ऑन बी ए एंड फोर्स ऑन बी सी दो वेक्टर जो है इनके बीच में 120, हम थोड़ी देर के लिए इन दोनों को क्योंकि और दोनों का न्यूमेरिकल वैल्यू भी सेम होएगा, क्यों एफ बी ए और एफ बी सी की बात करें तो के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, तो ये दोनों की न्यूमेरिकल वैल्यू भी लेट्स सपोज को एफ वन मान लिया, वी हैव कंसीडर्ड इज एफ वन। अच्छा अब एक बड़ी बात ये समझना है कि ये जो डिस्टेंस है एफ से बी या डी से जो बी, ये डिस्टेंस कितना होगा, हाउ मच दैट डिस्टेंस इज। सो अगेन अभी हमने पढ़ा था ये, देखो उस डिस्टेंस को दिखाने के लिए मैंने यहाँ दिखा दिया और अभी पीछे हमने तो क्वेश्चन किया था क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर हमने बताया था कि ये अगर ए और ए है तो ये और 60 डिग्री एंगल तो ये रूट 3 होगा, यानी कि दिस डिस्टेंस इज ए रूट 3, यानी कि
ये एक रोम्बस है और ये डायगोनल होगा, ये भी एक रोम्बस है, ये भी एक डायगोनल है, ये भी क्या होना चाहिए, ए रूट थ्री होना चाहिए, ये भी ए रूट थ्री होना चाहिए। और ए बी डी और यानी कि फोर्स ऑन बी ड्यू टू एफ और फोर्स ऑन बी ड्यू टू डी इज दैट एंगल इज हाउ मच, तो भाई उन दोनों के बीच में दो अल्फा का एंगल है, आपने उन दोनों के बीच में कितना एंगल देखा यार, ये वाला, भले इनका नाम चेंज हो गया, ये वाला नाम यहाँ होना चाहिए, ये वाला नाम यहाँ होना चाहिए, बट इसके और इसके बीच में एंगल कितना, दो अल्फा और एक अल्फा 30 डिग्री, तो टोटल कितना हो 60 डिग्री। और चूंकि यहाँ क्यू है, यहाँ क्यू है, ये डिस्टेंस ए रूट थ्री है, यहाँ क्यू है, यहाँ क्यू है, ये डिस्टेंस ए रूट थ्री है, यानी कि दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर होगा। तो उस केस में बड़ी सिंपल सी बात क्या हो गई कि ए बी बी सी ए और बी एफ बी डी ए रूट थ्री, और बी हमारा कितना होगा जी, बी मतलब सीधा सीधा जो डायगोनली अपोजिट साइड है, आई मीन टू से दिस पर्टिकुलर वन, तो हमें पता है कि ये ए है और ये भी ए है, तो ये कितना होगा, टू ए होगा, ये डायगोनली अपोजिट एंड होगा। सो आपने साइड्स भी निकाल लिया, चार हर जगह मालूम है। तो एफ वन की बात करें तो एफ वन क्या निकलेगा, के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर, और एफ टू की बात करोगे तो क्या होगा, तो भाई एफ टू मतलब जहां पे डिस्टेंस उनके बीच में ए रूट थ्री है, तो के क्यू स्क्वायर बाय ए रूट थ्री का स्क्वायर है 3 ए स्क्वायर, और तुमको पता है कि ये दोनों को एफ वन मान लिया, इन दोनों को एफ टू मान लिया आपने। अब अगर आपसे बोला जाए कि इन दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट क्या होगा, तो आप कहोगे ट्वाइस ऑफ एनी ऑफ द वेक्टर दैट इज एफ वन, और उन दोनों के बीच में एंगल 120 डिग्री है, तो सीधा सीधा आंसर क्या होगा, 2 इनटू एफ वन इनटू कॉस 120 बाय 2 दैट इज कॉस 60, कॉस 61 बाय 2 ये एफ वन आ गया। और दूसरे की बात करो तो उनके बीच में एंगल 60 डिग्री है, तो कॉस 60 बाय 2 दैट इज कॉस 30, यानी कि ये रूट 3 बाय 2 आ गया जी। सो 2f2 cos 30 दैट इज cos 30 इज रूट 3 बाय 2, तो 2 2 कट गया, ये क्या आ गया, f2 रूट 3 आ गया। सो दिस इज f2 रूट 3 एंड दिस इज f1, और f1 की वैल्यू मालूम है और f2 की वैल्यू, और फोर्स ऑन b ड्यू टू e कितना होगा, तो इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, 2a, चार्ज q को हुआ है, तो k q स्क्वायर और 2a का स्क्वायर दैट इज 4a स्क्वायर। तो आपको f1 भी पता है, f2 भी पता है, और ये भी मालूम है। और मजेदार बात ये है कि आपको एक तरीके से ये मालूम है कि इसका रिजल्टेंट और इसका रिजल्टेंट ये बाईसेक्टर पे होगा, क्योंकि ये जो लाइन है ये इसके लिए और इसके लिए बाईसेक्टर होगा, क्योंकि ये टोटल 120 डिग्री है, तो 60 डिग्री इधर से, 60 डिग्री इधर से, यानी कि ये लाइन आएगा। अच्छा, इसके लिए और इसके लिए टोटल एंगल 60 डिग्री है, तो ये बीच का बाईसेक्टर होगा, और इसका रिजल्टेंट इसी पे है, यानी कि चारों पांचों फोर्सेस का रिजल्टेंट इसी लाइन पे होगा, ऑन दिस पर्टिकुलर। तो कितना सिंपल हो गया, ये फोर्स आपने निकाल रखा है, इन दोनों का रिजल्टेंट निकाल रखा, फिर इन दोनों का रिजल्टेंट निकाल लाया, फिर उन सबको सीधा सीधा ऐड कर दीजिए। यही सबसे आसान तरीका हो सकता था इसको सॉल्व करने। तो मैंने बोला फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए प्लस फोर्स ऑन बी ड्यू टू सी, यानी कि इसकी बात कर रहा हूँ और इसकी बात कर रहा हूँ, इन चार्जेस की वजह से जो फोर्स लग रहा है उनका जो रिजल्टेंट होगा, ओके। फिर फोर्स ऑन बी ड्यू टू एफ और फोर्स ऑन बी ड्यू टू डी, इसके वजह से उनका भी जो रिजल्टेंट होगा, ये दोनों एक डायरेक्शन में होंगे, लाइक पैरेलल मतलब बाई सेक्टर पे होंगे, और फोर्स ऑन बी का भी डायरेक्शन सेम होगा, यानी कि ये इनका रिजल्टेंट, ये और ये सब एक डायरेक्शन में। और भैया फिर इसका मैग्नीट्यूड तो तुमने निकाला है कितना, एफ वन, इसका मैग्नीट्यूड निकाला है एफ टू बाई रूट थ्री, और इसका मैग्नीट्यूड तुमने ये निकाला है, तो क्या किया, दिस प्लस दिस प्लस दिस, क्यों हो गया ये तीनों ऐड, क्योंकि ये तीनों वेक्टर का जो हमने निकाला है, यानी कि ये इसके इसके मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसके मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसके मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये तीनों वेक्टर एक डायरेक्शन में, तो इसलिए सीधा सीधा ऐड हो गया, जबरदस्ती ऐड नहीं किया, रीजन है इसके बीच के एडिशन का। नाउ इफ यू लुक एट दिस, तो के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर, के क्यू स्क्वायर बाय 3 ए स्क्वायर रूट 3, और के क्यू स्क्वायर बाय 4 ए स्क्वायर, सो के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर कॉमन कर लिया, 1 प्लस रूट 3 बाय 3 प्लस 1 बाय 4 यूनिट लिख दिया सबका, यानी कि और डायरेक्शन तो हमें पता है किधर, बी फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई का जो डायरेक्शन है, यानी ई से बी का जो डायरेक्शन है, ई से जो बी का डायरेक्शन है, ई से जो बी का डायरेक्शन है, मतलब ये जो डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में रिजल्टेंट होगा। सो आप में से बहुत लोग इस क्वेश्चन के आंसर्स में गलती कर चुके हैं, राइट, नाम लेना अच्छा नहीं लगता। अब इस क्वेश्चन को मैंने ये कम टाइम में सॉल्व करने का, मतलब इसको और भी कम टाइम में सॉल्व किया जा सकता, तो मैंने इतना लिख के दिखाया, मेंटली सीधा सीधा बंदा कर सकता था, मेंटली क्या करेगा वो सीधा सीधा, भाई सिर्फ उसके लिए डिस्टेंस ये मालूम है F1, ये ढूंढ लेगा, और अभी नीचे के क्यू स्क्वायर बाई 4 स्क्वायर ढूंढ लिया, और ये डिस्टेंस सब मेंटली निकालेगा, तो वो सीधा सीधा किस स्टेप पे आ जाएगा, दैट चाइल्ड विल डायरेक्टली कम टू F1, F2 बाई रूट 3 और दिस, वो सीधा ये लाइन लिख देगा, 30 सेकंड में या 40 सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, राइट। बहुत लोग का इंटरनेट की वजह से
they are getting down. Isha Bhaktani, हाँ सर एक डाउट है. बोलो सर, जो बीच में ओ पॉइंट है उस पे भी तो एक प्लस क्यू चार्ज है. नहीं वो तो प्लीज अंडरस्टैंड दैट. अब अगर हमने मान लिया, हाँ ओके, सो अगर हमने ओ पे भी चार्ज रख रखा है, क्वेश्चन में क्या ओ पे भी चार्ज था, ओ पे फोर्स निकालना था, या ओ पे अगर चार्ज रखा जाए तब फोर्स की बात की जाए, तो पहले तो चार्जेस सारे के सारे वहां पे रखे होते हैं. सेंटर पे जो चार्ज रखा जाए तब उस पे क्या फोर्स होगा, और अगर सेंटर पे चार्ज को भी मान लो कि पहले से रखा हुआ, तो इन सबका जो रिजल्टेंट आएगा उसमें ये वाला फोर्स भी आप सीधा सीधा ऐड कर दो, कितना होगा, के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर ऐड हो जाएगा. दैट्स ऑल. इफ वी कंसीडर दैट चार्ज इज देयर टू फाइंड द फोर्स ऑन दिस, अगर हमने इस चार्ज इस पे फोर्स निकालने के लिए यहाँ पे चार्ज नहीं रखा है तो उसको नहीं लेना है, और अगर ये सबको रखा हुआ है और फिर बाद में इसको रख दिया गया और सिर्फ इस पे फोर्स रखा है, यानी कि दिस इज प्लेस लेटर ऑन, तो हम इसके वजह से इस पे स्टडी नहीं कर सकते क्योंकि ये तो बाद में रखा है, और अगर ये पहले से रखा हुआ तो ये फोर्स लेंगे. तो दैट डिपेंड्स. ओके यस सर. राइट, क्वेश्चन के लैंग्वेज में ये क्लियर हो रहा है क्या कि वो पहले से रखा हुआ है? हाँ मेरे ख्याल से यस लिखा हुआ, यस पहले से रखा हुआ है, तो हम ओके की यूज कर ए स्क्वायर ऐड कर देंगे उसमें. दैट्स हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व इट. राइट, सो अब इसका लॉन्ग सपोज कर लो कि अब इसके लॉन्गर वर्जन को हम देखें तो क्या करते हैं. बहुत लोगों ने ये वाला काम किया है. राइट, अब चूंकि उनको ये महसूस ना हो कि भाई कैसा ना कि ये तो ऐसे कर दिया मेरे को, तो मैंने इतना लंबा किया, मैं उनके लंबे मेथड को या जो मेथड ऑफ रेजोल्यूशन फॉलो कर रहे हैं वो जो मेथड ऑफ रेजोल्यूशन के फॉर्म फैन हो चुके हैं वो देख लें कि कैसे करना था इसको. सो हियर इज दिस. सी प्रॉपर सॉल्यूशन मेथड टू, मैंने बोला फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए को एफ वन मान लो, यहाँ पे बी है ये एफ वन मान लो, फोर्स ऑन बी ड्यू टू सी दैट इज इसके वजह से एफ टू मान लो, फोर्स ऑन बी ड्यू टू डी ये क्या हुआ एफ थ्री मान लो, फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई एफ फोर मान लो, यानी कि बी से ई की वजह से, और मैंने यहाँ वाला चार्ज नहीं लिया है ठीक है, इट हैज गोन आउट ऑफ माई विजन, मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया, और वैसे होगा तो सीधा सीधा वो एक फोर्स ऐड हो जाएगा, तो फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई दैट इज एफ फोर, और फोर्स ऑन बी ड्यू टू एफ इज एफ फाइव. दैट्स ओके, यानी कि जब आप इसके सॉल्यूशंस को जब ये नोट्स आपको जाए तो आप ये वाला चार्ज यहाँ रख करके आप इसका फोर्स पे सीधा ऐड करने की बात होगी, और आप ये समझ लेना कि ये क्वेश्चन हमने इसके बगैर किया हुआ. एनीवे ये सारे फोर्सेस दिखा दिए जी. अब इसको हमने ये वाली लाइन को एक्स एक्सिस मान लिया और इस वाली लाइन को वाई एक्सिस मान लिया. अब ये कैसे पता कि ये वाई एक्सिस सीधा ऐसे आएगा, ये सीधा ऐसे आएगा, ये कैसे पता चला? तो आप जरा ध्यान से ये लॉजिक समझना है भाई. ये है एक्स एक्सिस. राइट, तो अब हमें पता है कि ये वाला एंगल 60 डिग्री है, ये वाला भी 60 डिग्री है, और ये वाला भी 60 डिग्री. ये आपने कैसे अंदाजा लगाया सर कि ये 60 डिग्री है, ये एंगल कैसे अंदाजा लगाया आपने 60 डिग्री है? तो आप जरा गौर से देखो, इस फोर्स को आप सीधे आगे भेज दिए. पहले सिर्फ इसी लाइन की बात करते, ये लाइन ले लिया, ये लाइन ले लिया, ये लाइन ले लिया, ये एक्स एक्सिस मान लिया, और इसका फोर्स आपने ऐसे ले लिया. तो आपको मालूम है ना कि अगर इस एंगल की बात करें तो ये एंगल होगा कितना, हाउ मच दिस एंगल विल बी, हाउ कैन यू से कि सर ये एंगल कितना होगा, इस एंगल के बारे में अंदाजा कैसे लगाया जाए? तो सी कैसे हमने अंदाजा लगाया, यार ये पता है कि ये 60 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, ये भी पता है कि 60 डिग्री है, ये भी पता है 60 डिग्री है, ये 60 डिग्री हो गया, फिर ये भी 60 डिग्री है. तो अगर ये लाइन 60 डिग्री, एंगल 60 डिग्री है, ये एंगल 60 डिग्री है, और ये स्ट्रेट लाइन है, तो ये रिमेनिंग कितना होगा, 60 डिग्री होगा ना. तो ये लॉजिक पे आ गया, ये 60 डिग्री है तो इसका ऑल्टरनेट एंगल हो गया, ये भी 60 डिग्री हो गया, यानी कि ये आपने सीधा खींच दिया, तो ये 60 और ये 60 मालूम हो गया. जब ये 60 मालूम हो गया और ये पता है कि टोटल 60 है, तो जो इसका बाइसेक्टर वाली लाइन होगा वो 30 डिग्री पे होगा. तो जरा ये देखो, ये 60 है, इससे 30 डिग्री हम इधर जाएंगे, ये एक्स एक्सिस है हमारा, और ये 60 है, तो 30 डिग्री और हम इधर जाएंगे तो बिल्कुल वाई एक्सिस की लाइन मिलनी चाहिए नीचे. और अगर ये दोनों के बीच का एंगल 60 डिग्री है तो इसका जो बाइसेक्टर होगा, एंगल बाइसेक्टर, वही होगा 30 डिग्री पे, यानी कि बिल्कुल कंफर्म हो गया कि अगर एक्स एक्सिस है तो जो माइनस वाई एक्सिस होगा तो बिल्कुल यहाँ से 90 डिग्री पे होगा, और यानी कि इसी लाइन को ऊपर लेके जाओगे तो ये प्लस वाई एक्सिस मिल जाएगा. ये लॉजिक समझ में आ गया? अगर किसी को फिर से पूछना है तो मैं बता सकता हूँ.
आई सेड, मैं एक मिनट के लिए रिपीट कर दूं, ये एंगल 60 डिग्री है, नो डाउट. क्यों? क्योंकि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा. जैसे आपने ये कि यहाँ इक्विलेटरल ट्रायंगल बना रखा है, ये 60 डिग्री है, उसी तरीके से यहाँ पे 60 डिग्री है. और ये पूरी लाइन ऐसे गई है, स्ट्रेट लाइन है, तो टोटल एंगल 180 डिग्री होना चाहिए. इधर 60 60 120 हो गया, तो ये 60 बच गया, 180 डिग्री तब होएगा, यानी कि ये 60 डिग्री. ओके, अब ये एक्स एक्सिस है, तो नेगेटिव वाई एक्सिस 90 डिग्री पे मिलना चाहिए, तो ये 60 हो गया, यानी कि यहाँ से 30 डिग्री नीचे होना चाहिए. और ये टोटल एंगल 60 डिग्री है, इसका एंगल बाइसेक्टर होना चाहिए, यानी कि इसका एंगल बाइसेक्टर ही इसका नेगेटिव वाई एक्सिस होना चाहिए. और इसको ऊपर लेके जाओगे तो क्या होना चाहिए? प्लस वाई एक्सिस होना चाहिए. तो आपने ये 60 मान लिया और ये ऐसे मान लिया. अच्छा, अब पता है कि ये 30 डिग्री है और ये 30 डिग्री है. सिमिलरली ये भी 30 डिग्री है, ये भी 30 डिग्री है, तो इस लेके आके ज्वाइन करोगे तो इसका भी जो एंगल बाइसेक्टर होना चाहिए और इसका एंगल बाइसेक्टर सेम होना चाहिए. इसका मतलब इस लाइन को ऊपर खींचोगे तो यही वाई एक्सिस होगा, ये ऊपर वाई एक्सिस और नीचे माइनस वाई एक्सिस. अब आपको एक्स एक्सिस मिल गया, वाई एक्सिस मिल गया. अब मजेदार बात यह है कि आपको एक फोर्स ये मिल गया और इसके वजह से जो फोर्स ले जाओगे ये सीधा वाई एक्सिस पे. So F3 is along y-axis, F1 is along x-axis, F2 y-axis से 30 डिग्री पे बना रहा है. भाई ये 60 है तो ये 30 डिग्री होगा, ठीक है जी. अब देखो F5 की बात करें तो ये जो F5 है वो इनके बाइसेक्टर से जा रहा है, यानी कि ये 30 डिग्री, ये 30 डिग्री है, यानी कि ये 30 है, ये 30 है. तो अगर ये 30 है तो ये भी 30 होना चाहिए, या ये 30 है तो ये भी 30 होना चाहिए, तो यानी कि ये 30 डिग्री होगा. तो इस तरीके से आपको ये 30 मालूम हो गए, ये 30 मालूम हो गए, ये 30 मालूम हो गए, ये 60 मालूम हो गए, ये 60 मालूम होगा. ऑब्वियसली ये एंगल भी 30 डिग्री होगा, यानी कि आपको ये दिस 30, दिस 30, 30, 30 सारे एंगल मालूम होगा. अब आपको सारे फोर्सेस का मैग्नीट्यूड चाहिए, सबका डायरेक्शन आपके सामने दिख रहा है एक्स वाई एक्सिस से. तो अब आपको ये डिस्टेंस पता है, ए है, ये डिस्टेंस ए है, इसको ज्वाइन करोगे ये मालूम है ए रूट 3 होता है. रोम्बस का डायगोनल अगर साइड इनटू रूट 3 होता है, ये भी एक रोम्बस है, इसका डायगोनल है ये, यानी कि ये भी ए रूट 3 हो गया. और ये तो एक बड़ा सा, यानी कि अगर ये ए है ये है तो ये 2 हो गया. सारा डिस्टेंस आंखों में देखा हुआ है, यानी कि ए, ए रूट 3, ए रूट 3, ए और 2 है. अब आपको और चार्जेस का प्रोडक्ट तो क्यू स्क्वायर है ही सब केस में. तो फर्स्ट से आपने क्या किया, आपने यहाँ पे रीड्रॉ कर दिया, बोला ये F1 है, ये F5 है, ये F4 है, ये F3 है, ये F2 है. F1 से F2 120 डिग्री है, F1 से F3 90 डिग्री पे है, और ये 30 और 30 ऐसे दिखा दिया. Now this F1, F2 का mod की बात करें, so F1 का mod और F2 का mod की बात. F1 का mod क्या है? Any problem? यश को कनेक्ट कर दीजिए, वो बार बार प्रैक्टिस कनेक्ट हो जाता है. यश तुमर. यश तुमर. अब मैं क्या करूँ? डिस्कनेक्ट हो Yes guys, so you all are able to watch me now? Yes sir. So yes, sir. I said that this is F1, F2, ye F1, F2 ki value sidha sidha chuki distance kya hai? F1 to aur F2 kq square by a square. Yaar ye yahan se a distance tha, ye yahan se a distance pe tha. To sidha sidha humne kq square by just a minute. Ye to bache नेट खराब होता है, बार बार वो अटके रह जाते हैं. चलो एनीवे, मैं कुछ ज्यादा इससे कुछ कर नहीं पाऊंगा. सो दिस इज F1 और दिस इज F2, के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, ये रिजल्ट आ गया हमारे पास. अब F3 और F5, ए रूट 3 वाला जो डिस्टेंस था, तो ये क्या हो गया, ए रूट 3 का स्क्वायर, ए रूट 3 का स्क्वायर, हमने के क्यू स्क्वायर बाई 3 स्क्वायर, के क्यू स्क्वायर बाई 3 स्क्वायर. और F4 जो 2a वाला डिस्टेंस था, तो के क्यू स्क्वायर बाई 4 स्क्वायर. अब आपको सारे फोर्सेस का मैग्नीट्यूड आ गया, सबका डायरेक्शन भी मालूम है, फटाफट उसके कंपोनेंट बनाओ, लिख डालो. तो आप कैसे करने जा रहे हो, हाउ यू आर गोइंग टू डू डील विद दैट? सी FX की बात करें, सो ये F1 है, सीधा सीधा ये हो गया. F2 कहाँ है, यहाँ पे इधर. तो इसका X कंपोनेंट की अगर आप बात करोगे तो क्या होगा, नेगेटिव एक्सिस पे आएगा. इधर 30 डिग्री, इधर 60 डिग्री होगा, यानी F2 cos 60 डिग्री होना चाहिए. और cos 60 1/2 और माइनस एक्सिस पे है, सो kq स्क्वायर बाय a स्क्वायर इनटू 1/2 माइनस kq स्क्वायर बाय a स्क्वायर इनटू 1/2. ओके, F3 y एक्सिस पे, इसलिए उसका x कंपोनेंट जीरो.
और F4 जो है हमारे पास, F4 जो है हमारे पास वो F4 जो है हमारा KQ square by 4A square है, और F4 से एंगल कितना 60 डिग्री, F4 से एंगल कितना 60 डिग्री, so this is KQ square into cos 61 by 2, ये ऐसे निकाल दे F4 cos 61, और F5 जो हमारा है ये, इस F5 से एंगल कितना है 30 डिग्री, तो cos 30 इसमें रख दिया root 3 by 2, अब आप देखो गौर से KQ square by A square common ले लो, बाहर निकाल दिया, यहाँ बचा 1, यहाँ माइनस वन बाई टू, ये तो जीरो है, गायब हो गया, फिर एक वन बाई, ये देखो जी अगर आप इसके और इसके बीच की बात करेंगे, ये बचा वन, ये बचा माइनस वन बाई टू, और ये वन बाई टू इंटू फोर इज वन बाई एट, और ये रूट थ्री अपॉन थ्री इंटू टू है, ऐसे लिखते हैं वन माइनस वन बाई टू प्लस वन बाई एट इंटू रूट थ्री अपॉन थ्री इंटू टू लिखते हैं। अब अगर यहां से के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर कॉमन कर लिया तो वन माइनस हाफ क्या हो गया हाफ, फिर वन बाई एट रूट थ्री अपॉन थ्री इंटू टू, सो नाउ दिस इज, इसमें इसको थोड़ा सा और सफाई से अगर हम चले हैं, मतलब इसको सॉल्व करने में हमें ज्यादा दिक्कत ना हो, तो ये इन सब से टू कॉमन के बाहर निकाल दो, निकाल दिया, ये क्या हो गया वन प्लस वन बाई फोर इंटू रूट थ्री बाई टू, ये ऐसे लिख दिया रिजल्ट, ठीक है जी। और एफ वाई की बात करें तो सीधा सीधा सा देखो जी, एफ एक्स है यहाँ पे पूरा, तो इसका एफ वाई जीरो हो गया, क्योंकि वो एक्स एक्सिस के लॉन्ग है, तो इसका ये कंपोनेंट जीरो हो गया। अब अगर आप यहाँ देखें थोड़ा सा भी, यहाँ पे माइन वन बाई टू है, तो यहाँ रूट थ्री बाई टू आ गया, उधर कॉस सिक्सटी है तो उधर साइन सिक्सटी होगा, रूट थ्री बाई टू, यहाँ जीरो है तो यह पूरा का पूरा रिजल्ट हो गया, यहाँ वन बाई टू आया कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी आया तो यहाँ कॉस थर्टी यानी कि रूट थ्री बाई टू आ गया, यहाँ वन बाई टू है यानी कि सॉरी ये वन बाई टू नहीं है बल्कि रूट थ्री बाई टू है, सो मतलब यहाँ ये रूट थ्री बाई टू है, तो यहाँ रिजल्ट क्या आ गया हमारे पास वन बाई टू, यहाँ कॉस थर्टी है तो यहाँ साइन थर्टी आ गया, यहाँ कॉस सिक्सटी है तो यहाँ साइन सिक्सटी आ गया, ऐसे रिजल्ट दिखती है सीधा। अब क्या किया, के क्यू स्क्वायर इन सब में से कॉमन कर लिया, और जब के क्यू स्क्वायर कॉमन कर लिया तो भैया इसमें से बचा क्या, रूट थ्री बाई टू, यहाँ वन बाई थ्री, यहाँ रूट थ्री बाई टू इंटू फोर, वन बाई थ्री इंटू टू, देख रहा हूँ मैं इसको सीधा सीधा गड़बड़ नहीं कर रहा हूँ, यानी कि सीधा सॉल्व करके, फिर यहाँ से के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर बाहर निकाला, यहाँ रूट थ्री, यहाँ टू, यहाँ नहीं था तो यहाँ टू आपने बाहर निकाला, तो यहाँ टू बाई थ्री लिख दिया आपने, टू बाई थ्री लिख दिया, तभी तो ये टू टू कट के यहाँ पे वन बाई थ्री आएगा, फिर रूट थ्री बाई फोर आ गया, फिर वन बाई थ्री आ गया, जैसे आप लिखते हो यहाँ टू बाई थ्री और वन बाई थ्री ये मिलके क्या हो जाएंगे, टू बाई थ्री प्लस वन बाई थ्री, थ्री बाई थ्री दैट इज वन, तो क्या आ गया डायरेक्ट आंसर वन बाई वन प्लस रूट थ्री बाई रूट थ्री बाई फोर, ये के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर है, जैसे यहाँ पे है, यहाँ वन प्लस वन बाई फोर रूट थ्री बाई थ्री था, यहाँ वन प्लस रूट थ्री रूट थ्री बाई फोर है। अब क्या करें जी, एफ एक्स और एफ वाई मालूम हो गया, लिख दिया हमने यहाँ पे एफ एक्स के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर वन प्लस वन बाई फोर रूट थ्री बाई थ्री। अब इसको सॉल्व किया, के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर दिस इज फाइव बाई फोर रूट थ्री बाई थ्री, के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर, इसमें से अब एक काम करो उसको सॉल्व करके रूट थ्री और थ्री काट के वन बाई रूट थ्री करो वन दिस ऐसे लिख दो, तो आपके पास रिजल्ट आ गया के क्यू स्क्वायर बाई टू स्क्वायर वन बाई रूट थ्री प्लस फाइव बाई फोर। एफ वाई आपने लिखा हुआ है के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर वन प्लस रूट थ्री प्लस रूट थ्री बाई फोर, यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पे रूट थ्री बाई फोर और ये रूट थ्री इनको आपस में सॉल्व करो, तो रूट थ्री कॉमन करोगे इनका, तो वन प्लस वन बाई फोर यानी कि फाइव बाई फोर रूट थ्री आ गया, और प्लस वन ऐसे लिख। और अब एक बार फिर से गौर किया, ये जो एफ एक्स ये लिखा हुआ था इसको हम और सॉल्व करें, यानी कि एलसीएम ले ले, तो यहाँ फोर हो गया और यहाँ फाइव रूट थ्री हो गया, नीचे क्या हो गया फोर रूट थ्री, फोर प्लस फाइव रूट थ्री अपन फोर रूट थ्री, यस। और ये आ गया हमारे पास फाइव रूट थ्री प्लस फोर अपॉन फोर आ गया, ये रिजल्ट आ गया। अब एफ एक्स और एफ वाई आ गया आपके पास, सॉल्व किया इनका स्क्वायर का सम किया, के क्यू स्क्वायर बाई टू ए स्क्वायर बाहर निकल गया, यहाँ पे इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर करोगे, जहाँ पे न्यूमरेटर दोनों में सेम है, फोर रूट थ्री का स्क्वायर फोर्टी एट, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, एलसीएम लेके सॉल्व किया जी, ए फोर प्लस फाइव रूट थ्री सेम ही रह जाएगा, यहाँ पे सिक्सटीन फोर्टी एट का एलसीएम फोर्टी एट आ गया, यहाँ एक टर्म थ्री आ जाएगा, सॉल्व कर दिया जी, ये रिजल्ट आपके पास पूरी तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे
थोड़ी दिमाग लगाते जाओ तो आपके पास ये रिजल्ट है। अब ये रिजल्ट और जो आपने जिस मेथड से पहले निकाला सेम रिजल्ट, इफ यू लुक एट, अगर आप उसको सॉल्व करोगे तो सेम ही रिजल्ट है। और यहां से टेन अल्फा और अपॉन टेन एफ आई अपॉन एफ एक्स करोगे तो बस यही अपॉन काटोगे तो देखो जी ये सॉल्व करोगे तो क्या होगा, फाइव रूट थ्री प्लस फोर बाई फोर, फोर प्लस फाइव रूट थ्री बाई फोर रूट थ्री, ये फोर रूट थ्री ऊपर चला जाएगा, ये फोर नीचे आ जाएगा, न्यूमरेटर कैंसिल हो गया, रूट थ्री अल्फा इज इक्वल टू 60। अल्फा 60 डिग्री आने का मतलब क्या होगा कि इसका मतलब कि जो रिजल्टेंट है यहां से 60 डिग्री पर होना चाहिए, 60 डिग्री मतलब एफ फोर के डायरेक्शन में होना चाहिए। और एफ फोर क्या है, फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई है, फोर्स ऑन बी ड्यू टू ई है। तो सेमी रिजल्ट आया कि नहीं आया, बट लेट मी नो इज दिस मेथड लॉन्गर और नॉट, ये लंबा है या नहीं है सर? तो अब आप मुझे बताओ कि क्या आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मैं अगर आप एक ही मेथड लेके चलो, मैं आज की क्लास सिर्फ इस बात के लिए रखा कि मैं तुम लोगों से ये समझ रहा था, तुम सबका सॉल्यूशन देख रहा था, तो मैं देखा सबने एक ही मेथड को पकड़ रखा है और वो दूसरे मेथड को जा ही नहीं रहे और खूब लंबा लंबा सॉल्यूशन बना रहे थे, कोई 8 पेज का कोई 10 पेज का। तो मुझे लगा कि ओके लेट मी टॉक टू देम, इसी मैं ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, तुम्हें फायदा उठाने के लिए कब क्या करना होगा, I wanted to make you understand that part today. And ये lecture record होने पे जब मिले तो उसको फिर से आप देखिए ताकि आप बहुत अच्छे से समझ पाए। Now we have a last question to discuss. Just a minute. So we are going to talk about that small part. See, it is saying that Q1 is 5 microcoulomb, Q2 is minus 5 microcoulomb, Q3 is 10 microcoulomb, Q4 is minus 10 microcoulomb, place at 0, 5. 0 minus 5, 10, 0, minus 10, plus 10, respectively. Find net force on Q3. तो I should say that कि मैं जो question बनाना चाह रहा था, मतलब जब मैंने ये question लिखा, तो मेरे दिमाग में diagram कुछ और था। जब मैं आज इस question को solve करने बैठा तो मुझे लगा ये तो मैंने सोचा नहीं था, ये question कुछ और निकल गया। मैंने coordinate जिस style में लिखा था यहाँ पे, और जो मैं सोच रहा था उसके हिसाब से coordinate नहीं लिख पाया। So I'm just telling that कि by फॉल्ट ये क्वेश्चन अलग तरीके का बन गया, राइट? सो लेट्स सी, मतलब आप क्या कर पाए हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। कितने लोगों के हिसाब से ये लास्ट क्वेश्चन उन्होंने सही तरीके से किया है, नाम बताओगे अपना अपना? सर अक्षित। अच्छा जी, ओके क्रिश। ओके वर्षा, क्या हुआ? यस सर, वो नहीं रहे क्वेश्चन क्या? नहीं हो रहे सर। हैं? नहीं हो रहे। नहीं हो रहे। आपने 11th क्लास में वेक्टर बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ था, उस टाइम पे आपसे सारे क्वेश्चंस होते थे। मिस, यू आर मिसिंग समथिंग, राइट? 12th क्लास, 11th क्लास की नोटबुक निकालो, खूब डिटेल में रिवाइज करो। वैसे आपने वीडियो भी देखा होता तरीके से पिछली दो क्लासेस का, तब भी आप कर सकते थे, राइट? लेकिन आप लोगों ने देखा नहीं, आप मेहनत नहीं कर रहे हैं वर्षा, बहुत साफ साफ कह रहा हूं मैं। तो फोकस इज डाइवर्टेड, लुक एट दिस क्वेश्चन। सो यहाँ इस क्वेश्चन में क्या है कि भाई जो ये डाटा दे रखा है, इस डाटा के हिसाब से हमें यहां से फाइव ऊपर, जीरो फाइव ये रहा, तो 0 सेंटीमीटर x और 5 सेंटीमीटर y, ये हो गया। तो 0 माइनस 5 यहाँ मिल गया हमें, और ये बोला 10, तो इसका डबल डिस्टेंस पे लेके गए, तो 10 0 पे हमें Q3 रखना था, रख दिया हमने। अब दूसरा पॉइंट जो था वो प्लस 10 माइनस 10, माइनस 10 प्लस 10 था, सो माइनस 10 प्लस 10 का ये पॉइंट, यानी इस लेंथ का डबल यहाँ पे और ये डबल यहाँ होने लगा।
सो आप में से बहुत लोगों को स्टार्टिंग में इस बात का ट्रबल होगा कि ये जो ज्वाइन करेगी लाइन और ये लाइन सेम होगा कि नहीं होगा. दैट्स द ब्यूटी ऑफ दिस क्वेश्चन. यहाँ 5 है यहाँ 10 है. सो अगर ये एंगल अल्फा लिया जाता, ये एंगल अल्फा लेते, मतलब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में भी कुछ लोगों ने बहुत लंबा लंबा काम किया है, तो ये क्या हो जाता 5/10, सो ये अल्फा आता. और अगर यहाँ से देखो तो ये 20 हो गया और ये 10 हो गया. तो 10/20 और 5/10 दोनों का रेशियो सेम है, इसका मतलब ये एंगल क्या होना चाहिए दोनों के लिए सेम. इसका मतलब ये एक ही लाइन पे होगा. दैट्स द ब्यूटी ऑफ दिस क्वेश्चन. ये एक ही लाइन पे होगा. इसका मतलब कि इसका फोर्स और इनका फोर्स सेम लाइन पे होंगे. सेम डायरेक्शन नहीं कहा मैंने, सेम लाइन का. सो दैट्स व्हाट द पॉइंट इज. ये सेम डायरेक्ट सेम लाइन पे होंगे. तो अब क्या करना है कि भाई मैंने इस एंगल को थीटा मानना समझा और इसको आप कुछ मान लेते अल्फा. तो जितना ये एंगल होगा उतना ही एंगल इधर होगा. अच्छा ये वाला एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा. तो अब आपको बोला गया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, तो बड़ी सिंपल सी बात है, ये माइनस है ये प्लस और अट्रैक्टिव होएगा, ये प्लस है और ये प्लस है तो रिपल्सिव होगा, ये माइनस है ये प्लस है तो ये क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा. यहाँ चार्ज कैसा है, प्लस या माइनस? दिस Q2 इज पॉजिटिव और नेगेटिव? माइनस. नेगेटिव. तो ये क्या हो गया, ये अट्रैक्टिव हो गया इधर की तरफ. तो अब हमने ये तीनों फोर्सेस का डायरेक्शन दिखा दिया. अब हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है. तो अगर आप, बड़ी सिंपल सी बात है, इसमें से इसका मैग्नीट्यूड माइनस कर दोगे तो एक फोर्स आ जाएगा. किधर आएगा, इधर की तरफ आएगा. क्यों? क्योंकि इन दोनों के बीच का जो प्रोडक्ट है और उनके बीच का जो डिस्टेंस है, प्रोडक्ट अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर. इसका प्रोडक्ट कितना है, 10 × 5 = 50, और इसका डिस्टेंस कितना है, देखो ये 5 है 10 है, ये √125 है. तो प्रोडक्ट आया 50 और नीचे √125 का स्क्वायर, दैट इज 125, यानी 50/125 आया. और यहाँ करते तो ये क्या होता, प्रोडक्ट ऊपर 100 और ये कितना होता √500, यानी कि 50/500. तो 100/500 और 50/125, तो किसका रेशियो बड़ा है भाई, 50/125 का रेशियो बड़ा माना जाएगा. सो इसका मतलब दिस फोर्स इज बिगर. तो अब अगर ये फोर्स बिगर है तो क्या करेंगे हम, तो हमने F1 निकाल दिया, दिस फोर्स. सो दिस इज K, 50 μC, √125 का स्क्वायर, दिस सेंटीमीटर था, ये सॉल्व किया, ये कितना है, 36 N आ गया. तो दूसरे वाले में क्या होगा, वो भी 36 N आएगा. कौन, ये वाला, क्योंकि भाई सेम चार्जेस का प्रोडक्ट है, सेम डिस्टेंस है, तो ये भी नीचे 36 N आ गया. अब अगर आप इसकी बात करें तो ये क्या होगा भाई, इसकी बात करें तो क्या होगा, F3 की बात करें, सो दिस इज 9 × 10⁻⁹, 10 × 10, 100 × 10⁻¹2, और ये √500 था स्क्वायर, फिर ये आ गया, तो 90/50, 80 N. अब देख रहे हो इस फोर्स का आधा है ये, 36 and 80. तो अब आपके पास आया क्या रिजल्ट, सो इफ यू लुक एट दिस, द रिजल्ट इज लाइक दिस. ये 36 − 18 = 18 N, और ये इधर 36, और ये एंगल थीटा मैंने दिखा रखा है, ये थीटा और ये थीटा. तो अब इसको सॉल्व करने के लिए आप, अगर आप उधर वाला एंगल लेके सॉल्व करते हैं, इसका कंपोनेंट निकालते हैं, या एंगल, ये एंगल लेके चलते हैं, तो आप अपने लिए क्या स्थिति बनाओगे. तो मैंने देखो अभी ये थीटा क्यों चूज किया है, ये राज खुल जाएगा थोड़ी देर में. तो पहले मैंने इसको कंपोनेंट ले लिया, तो 18 का, यानी कि आप ये नहीं कि यहीं पे इसको 18 cos थीटा को सॉल्व करो फिर 18 करो, इसी फॉर्म में रखो आसानी से सॉल्व करने के लिए. तो इधर क्या होगा 18 cos थीटा, इधर क्या होगा 18 sin थीटा, इसका क्या होगा 36 cos थीटा, इधर क्या होगा 36 sin थीटा, यानी कि 36 sin थीटा और 18 sin थीटा, इन दोनों का रिजल्टेंट किधर होगा, 18 sin थीटा इधर आ जाएगा, और ये दोनों 36 + 18 cos थीटा, दैट इज 54 cos थीटा. लो भाई
18 sin थीटा और 54 cos थीटा। अब हमें ये पता चल गया कि रिजल्टेंट इधर कहीं होगा इस डायरेक्शन में, ये वो डायरेक्शन नहीं है, थीटा एंगल नहीं है बेटा, यानी कि ये मत समझ लेना कि ये 54 cos थीटा है, ये 18 sin थीटा, यानी कि थीटा के डायरेक्शन, यानी कि ये एंगल थीटा है, ये दिस इज 90 माइनस अल्फा एंड दिस 90 माइनस अल्फा इज नॉट इक्वल टू थीटा, दैट इज व्हाट द पॉइंट इज। तो ये 18 sin थीटा 54 cos थीटा, ये अल्फा लिए, अब tan अल्फा निकालना है यहीं से, यार ये 54 cos थीटा मतलब ये बनेगा परपेंडिकुलर और ये बनेगा बेस, tan अल्फा निकालना है 54 cos थीटा / 18 sin थीटा, ये सॉल्व होकर के क्या है 3 cot थीटा। अब cot थीटा की वैल्यू क्या है, तो आपके डायग्राम में ही रखा हुआ है cot थीटा की वैल्यू। सो इफ यू लुक एट दिस, दिस इज 5 एंड दिस इज 10, तो अगर इधर आप थीटा मान लोगे तो यहाँ थीटा लिखना आसान हो जाएगा, और फिर ये क्या होगा परपेंडिकुलर ये है और ये क्या है बेस, यहाँ से 10 थीटा क्या होता है 10 बाई 5 दैट इज 2, तो cot थीटा क्या हो जाएगा 1 बाई 2, तो सीधा सीधा हमने cot थीटा की वैल्यू 1 बाई 2 रख ली। सो यहाँ पे cot थीटा की वैल्यू 1 बाई 2 रख ली। नाउ 10 अल्फा इज 3 बाई 2, सो अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स ऑफ 3 बाई 2, ये हमारे पास अल्फा आ गया, यानी कि 3 बाई 2 इज 1 by 1.5, ठीक है ना, ये मध्य आ रहा है कि 45 डिग्री ऐसा कुछ नहीं है, सो ये 3 बाई 2 आ गया, यानी कि दिस एंगल इज अल्फा इज इक्वल टू 10 इनवर्स ऑफ 3 बाई 2। नाउ अगर हम इस एंगल को निकालते तो ये क्या निकल के आता भाई, ये 90 माइनस अल्फा आता, तो भाई 10 अल्फा 3 बाई 2, तो cot अल्फा क्या आता, cot अल्फा आता 2 बाई 3, तो ये 2 बाई 3 है, मतलब दिस इज नॉट थीटा, ध्यान रखना, ठीक है। सो नाउ द पॉइंट इज कि f का मॉड क्या आएगा, तो भाई 18 sin थीटा और 54 cos थीटा, देखो कितनी चतुराई से इसको निकाला गया, 18 sin थीटा का स्क्वायर 54 cos थीटा का स्क्वायर, सो 18 का स्क्वायर sin स्क्वायर थीटा, और 54 को 18 * 3 लिख सकते हैं हम, तो 18 का स्क्वायर 3 का स्क्वायर cos स्क्वायर थीटा कर दिए, 18 स्क्वायर बाहर निकल के 18 हो गया, अब sin स्क्वायर थीटा बचा 3 का स्क्वायर 9 बचा और cos स्क्वायर थीटा, cos स्क्वायर थीटा और sin स्क्वायर थीटा की वैल्यू रखनी है, फिर से उस ट्रायंगल में जाओ, तो भाई sin थीटा क्या होएगा, जो हमने जवानी आपको याद होगा sin थीटा क्या होगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो भैया परपेंडिकुलर कितना हमारा 10, हाइपोटेनस कितना √125, सो 10 बाय √125 ये sin थीटा हो गया, तो इसका स्क्वायर कितना हो गया 10 का स्क्वायर 100, √125 का स्क्वायर 125 यानी कि 100 बाय 125, और अगर cos स्क्वायर थीटा पूछा जाता तो बेस अपॉन हाइपोटेनस यानी कि 5 बाय √125, तो इसका स्क्वायर करोगे तो क्या होगा 25 बाय 125, तो हमने ये सब वैल्यूज उठा के डाल दिए वहां पे, सो दिस इज 25 बाय 125 100 बाय 25। अब ये कितना है जी, ये देखो 4 बाय 5 है 25 के टेबल के हिसाब से, सो 4 बाय 5 दैट इज 0.8 एंड 25 बाय 125 इज 1 बाय 5 और ये 9 है तो 9 बाय 5, और 5 को 0.8 से मल्टीप्लाई करोगे तो 4 आ जाएगा, 9 और 4 क्या होगा 13 बाय 5, सो √18 रूट ऑफ 13 बाय 5 न्यूटन ये तुम्हारा फोर्स होगा और ये इसका अल्फा। अब आप इसको कोई और तरीका है आपको इसको छोटा करने का, इसका कोई तरीका और नहीं है छोटा करने का, दिस इज द स्मॉलेस्ट वे ऑफ सॉल्विंग, क्योंकि आपने इसका निकाल लिया, क्यों अगर आप सीधा सीधा निकालने की कोशिश करते बोलते कि सर 36 और ये जो रिजल्ट निकला था 18 न्यूटन एंड 36 न्यूटन ऊपर, तो उन दोनों के बीच में एंगल कितना था, यहाँ पे देखें 18 दिस 2 थीटा, अब अगर आप 2 ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2 ए बी कॉस थीटा का फॉर्मूला लगाते तो भैया ये थीटा तो तुम्हें मालूम है, फिर तुम्हें इसका कॉस 2 थीटा निकालना पड़ता, तो पहले कॉस थीटा निकालते, जैसे निकाला कॉस थीटा हमने क्या निकाला 5 बाई रूट 125, तो कॉस 2 थीटा होता 2 कॉस स्क्वायर थीटा माइनस 1, तो फिर उस तरीके से वैल्यूज डाल करके सॉल्व करना पड़ता, तो और मैथमेटिकली डिफिकल्ट। सो आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस, तो अभी तक हम लोगों ने जो क्वेश्चंस डिस्कस किया इन क्वेश्चंस में हमने ये समझाने की कोशिश की है कि कहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट, कहाँ पे वेक्टर
सेम डायरेक्शन में है तो सीधे ऐड कर दिया हमने, अपोजिट है तो सीधा माइनस कर दिया, कहाँ 90 डिग्री वाला है डायरेक्ट लगा दिया, जहाँ पे इक्वल मैग्नीट्यूड का है वो रिजल्ट लगा दिया, कहाँ पे मेथड ऑफ रिजोल्यूशन लगा रहे हैं, कहाँ पे सिर्फ दो वेक्टर का रिजल्टेंट का कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, सब कुछ आना चाहिए। अगर आप सोचोगे कि इनमें से मैं कुछ चंद चीज जान करके और फिर उससे काम चला लूं, तो उससे काम बनेगा नहीं, राइट? सो दैट्स ऑल फॉर द क्लास ऑफ टुडे, यू ऑल रिमेन इन द क्लास स्टिल एंड आई एम गोइंग टू क्लोज। सर आई हैव अ डाउट। यस प्लीज प्लीज, ओके लेट मी नो सर। यस सर, सर कैन यू ओपन द फिगर ऑफ क्वेश्चन टू? क्वेश्चन टू में चलना है आपको? यस सर। अच्छा बेटा तुम थोड़ी देर के लिए रुक जाओ फिर। सो फिलहाल गाइज चलो हम क्वेश्चन टू पे चलते हैं अभी, उसके बाद यस सर। ये था ना क्वेश्चन टू हमारा रोमबस वाला, राइट? एक मिनट रुक जाओ वासु। सो वी आर आई थिंक वासु आपके अलावा बाकी और किसी का कोई डाउट तो नहीं है? Is anybody having doubt? So we are making this class over and I'll pass on another assignment. और उस assignment की difficulty, अब उसे वो assignment थोड़ा अलग तरीके का होएगा, means superposition vector के अलावा Coulomb's law में superposition के अलावा और भी बहुत सब कुछ है। So we'll have a different type of questions और उसको आप solve करेंगे तब आगे बढ़ेंगे। So I'm just finishing this class for today. Thank you all. Thank you, sir.